लखीशा बंजारा अपने ऊँटों के काफिले के साथ घनी जंगल से गुजर रहा था। उसके साथ उसका वफादार कुत्ता शेरा भी था। रात होने पर लखीशा ने जंगल में डेरा डाला। सब सो गए, लेकिन शेरा जागता रहा और चारों ओर नजर रखता रहा। अचानक कुछ भेड़िए काफिले के पास आने लगे। शेरा ने जोर से भौंकना शुरू किया और भेड़ियों पर हमला कर दिया। शेरा अकेले ही भेड़ियों से लड़ता रहा। उसकी बहादुरी देखकर लखीशा जाग गया और उसने मशाल लेकर भेड़ियों को भगा दिया। सुबह होते ही लखीशाह ने शेरा को गले लगाया और कहा, तू सिर्फ कुत्ता नहीं, मेरा सच्चा दोस्त है। सच्ची वफादारी और बहादुरी सबसे बड़ी ताकत होती है।